एक विमान को उड़ाने के लिए हजारों लीटर फ्यूल का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि अगर इतना तेल वाहनों में भरा जाए तो कितने वाहन की टंकी फुल हो सकती है। आपको जानकर हैरानी होगी कि एक बोइंग या एयर बस में इतना तेल होता है जिससे हजारों बाइक का टैंक एक साथ भरा जा सकता है। दरअसल एक एयर बस A380 के फ्यूल टैंक में 323,591 लीटर तेल आता है और छोटे जहाजों में 4 से 5,000 लीटर फ्यूल आता है। बड़े जहाज 130,000 से 190,000 लीटर फ्यूल भरकर चलते हैं, वही एक बाइक के फ्यूल टैंक में 3 से 8 लीटर पेट्रोल आ सकता है। ऐसे में अंदाजा लगाया जा सकता है कि एक विमान के फ्यूल से करीब 64,000 बाइक्स की टंकी भरी जा सकती है। ऐसे और फैक्ट्स के लिए हमारे चैनल पे बने रहें।